नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि डीजल इंजन इतनी नॉइस क्यों करता है। सबसे पहली चीज है कंप्रेशन रेशियो। कंप्रेशन रेशियो डीजल इंजन का पेट्रोल इंजन से काफी ज्यादा रहता है, जिससे कि उसके अंदर काफी ज्यादा प्रेशर क्रिएट होता है। कंप्रेशन रेशियो क्या है? कंप्रेशन रेशियो सिलेंडर के अंदर जब पिस्टन नीचे कंडीशन में होता है, नीचे वाला की तरफ होता है, तब वो हवा को दबाता है और कितना अमाउंट को दबा के हवा का वो कितने एरिया तक दबा सकता है, उसको कंप्रेशन रेशियो कहते हैं सरल भाषा में। वहीं डीजल इंजन का अगर कंप्रेशन रेशियो की बात करो तो नॉर्मली 14:1 होता है, यानी कि वो 14 पार्ट हवा के उसको दबा के 1 पार्ट तक ले आता है। और वहीं पेट्रोल इंजन का 10:1 होता है। तो डीजल इंजन के अंदर ज्यादा प्रेशर क्रिएट होता है। और दूसरी चीज, डीजल को बर्न करने के लिए कुछ ऐसी चीज नहीं होती है। डीजल अपनी बर्निंग पॉइंट्स में जाके बर्न होता है, इग्नाइट होता है। वहीं पेट्रोल इंजन में जो है स्पार्क प्लग का यूज किया जाता है फ्यूल और एयर के मिक्सचर को जलाने के लिए। फ्यूल एयर का मिक्सचर मतलब पेट्रोल इंजन के अंदर जो चीज कंप्रेस होती है वो एयर के साथ साथ उसमें फ्यूल भी होता है, यानी कि पेट्रोल भी होता है। और डीजल इंजन में सिर्फ और सिर्फ एयर होती है। और वो जब एयर कंप्रेस होती है तो उसका टेम्परेचर लगभग 700 से 800 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। और जब इग्निशन करना होता है डीजल इंजन के अंदर, तब फ्यूल इंजेक्टर से डीजल स्प्रे होता है, तब जाके वो डीजल बर्न हो जाता है। क्योंकि वो फ्यूल का बर्निंग पॉइंट, फ्लैश पॉइंट कह सकते हैं आप, वो मीट हो जाता है सिलेंडर के अंदर, इसलिए वो आग पकड़ लेता है। तो स्पार्क प्लग से इग्निशन होने में काफी यूनिफॉर्म होता है, काफी साइलेंट इग्निशन होता है। और वहीं अगर डीजल इंजन में जब स्प्रे होता है तो डीजल इंजन का जो इग्निशन होता है काफी स्पॉन्टेनियस होता है, काफी क्विक होता है, जिसके कारण वो बहुत तेज नॉइज करता है, वाइब्रेशन करता है। और जो इग्निशन होता है वो सिलेंडर के किसी भी एरिया में हो सकता है, यानी कि पेट्रोल इंजन की तरह यूनिफॉर्मली स्पार्क प्लग से शुरू हुआ और चारों कोनों में फैल गया। वहीं डीजल इंजन में अगर सिलेंडर के नीचे वाली साइड में भी हो सकता है, लेफ्ट वाली साइड में भी हो सकता है, राइट साइड में भी होता है। तो कहीं पर कोई डिफाइंड एरिया नहीं है, कहीं पर भी वो आग पकड़ेगा और वहीं से जलना शुरू होगा। तो इस वजह से वाइब्रेशन पैदा करता है डीजल इंजन। तो ये तो मेन रीजन है हाई प्रेशर और नॉन यूनिफॉर्म इग्निशन, जिसकी वजह से डीजल इंजन ज्यादा नॉइस क्रिएट करता है। और इसका जो कंप्रेशन रेशियो ज्यादा होता है, प्रेशर ज्यादा क्रिएट करता है, तो इसके लिए लगते हैं इसमें हैवी पार्ट जो उस कंप्रेशन को, उस इग्निशन के ब्लास्ट को झेल सके, उस वाइब्रेशन को झेल सके। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। और पसंद आई वीडियो तो लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब कर दें चैनल को, और सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन जरूर दबाएं। और बहुत जल्द मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और ख्याल रखिए अपना।